उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर खुर्जा रेलवे स्टेशन पर एक कोने में मजदूर थकान से चूर होकर जमीन पर सो रहा था। पूरा दिन मजदूरी करने के बाद उसकी हालत ऐसी हो गई कि जहां जगह मिली वहीं चटाई बिछाकर लेट गया। तभी ड्यूटी पर मौजूद अभय प्रताप वहां पहुंचे। उन्होंने मजदूर को देखा तो उनसे रहा नहीं गया। उन्होंने प्यार से कहा, भाई ये यहाँ क्यों सो रहे हो? चलो प्लेटफॉर्म पर पंखे के नीचे आराम से सो जाओ। लेकिन मजदूर डरते हुए बोला, नहीं साहब, वहां सोएंगे तो पुलिस परेशान करेगी और जुर्माना भी लगाया जाएगा। ये सुनकर ऑफिसर ने तुरंत कहा, आप चिंता मत करिए, मैं हूँ। इसके बाद वो मजदूर अपनी चटाई और बिस्तर को ले गया। ऑफिसर उसके साथ गए और उसे पंखे के नीचे आराम से सुला दिया। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और लोग कह रहे हैं कि हर वर्दी के पीछे सिर्फ शक्ति नहीं होती, कुछ दिल ऐसे भी होते हैं जो इंसानियत समझते हैं।